ਮੇਰਾ ਮਸਲਾ ਹੈ ਸ਼ਰਤ, ਤੂੰ ਕਿ ਕਿਉਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸ਼ਰਤਾਂ ਯਾਨੀ ਲੱਗ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਵਜ੍ਹਾ ਵਾਵਾ ਆ ਰਹੇ ਲੱਗੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹੋਰ ਕੀ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਸਮਾਨ ਭਾਈ, ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਰਤਾਂ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਇਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਸਹੀ ਸਮਝਦਾ, ਬਾਕੀ ਜਿਹੜਾ ਲਿੱਤਰ ਮਾਰਨ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੜ ਫੜ ਕੇ ਲੰਮਿਆਂ ਪਾ ਪਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੈਦ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਿਕੰਜੇ ਚ ਲਿਆਉਣ ਵਾਸਤੇ, ਸਕੂਟੇ ਚ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਇਹੀ ਹੱਲ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਪੰਗਾ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖੋ, ਤੇ ਫਿਰ ਕਿਤੇ ਆਉਣਗੇ ਉਂਝ ਤੇ ਇਹ ਆਪਣੀਆਂ ਬਰਾਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੁਕ ਛੁਪ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾਣਗੇ। ਇਹ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਇੰਝ ਹੀ ਮੌਜੂਆਤ ਸ਼ਰਤ ਲਾ ਲਈ, ਇਹ ਜੀ ਇਹ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ ਜੀ, ਉਹਨੇ ਝੂਠ ਬੋਲਤਾ ਜੀ, ਉਹਨੇ ਇੰਝ ਕਰਤਾ ਜੀ, ਉਹਨੇ ਇੰਝ ਕਰਤਾ, ਇਹ ਫਿਰ ਹੀ ਕੰਮ ਤੁਰਦਾ ਵਾ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਕੌਣ ਆ ਸਕਦਾ ਸਾਹਮਣੇ। ਮੌਜੂ ਤੈਅ ਕਰਕੇ ਆ ਕੇ ਕਵੇ ਭਾਈ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਆ, ਉਹ ਦੇਖਿਆ ਨੀ ਸੀ ਆਹ ਭਾਈ ਨੇ ਦੋ ਨਸ਼ਿਸ਼ਤਾਂ ਹੀ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਜਿਹੜੀ ਨਸ਼ਿਸ਼ਤ ਕੀਤੀ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਹਿਣ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਕੀ ਸੀ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਆਜ਼ਮ ਸੈਫੀ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਦੋ ਦਿਨ ਨਾਲ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਇੱਕ ਹੀ ਮੌਜੂ ਤੇ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹ ਦੋ ਦਿਨ ਦੋ ਟਾਈਮ ਦੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨੇ ਆਪਣਾ ਤਾਲਾ ਲਾ ਲਿਆ, ਹੁਣ ਉਹ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲ ਸਕਦਾ। ਤੇ ਇੰਜ ਦੇ ਮਾਮਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਾਇਦਾ ਇਹ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਚਲੋ ਤੋੜਾ ਤੁਰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ, ਕਿ ਜਿਸ ਕੰਮ ਵਾਸਤੇ ਜਿਸ ਅੱਛੇ ਮਕਸਦ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਹਾਂ, ਚਲੋ ਉਹ ਮਕਸਦ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪੂਰਾ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਵਜ਼ਾਹਤ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਸਮਾਨ ਭਾਈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੀਸਰੀ ਪਾਰਟੀ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਵਿੱਚ ਮੁਨਾਫਕੀਨ ਦੀ ਹੈ, ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਗਰੁੱਪ ਵਿੱਚ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਵੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਭੇਜੀਆਂ ਸਨ, ਤਕਰੀਬਨ 45-50 ਮਿੰਟ ਦੀ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਟੋਟਲ, ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਤਕਰੀਬਨ ਉਹਨੂੰ ਮਾਰ ਕੇ ਨਾ ਕੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਕੀ ਯਾਰ ਉਹਨੇ ਉਹਦੀ ਮੈਂ ਨਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਉਹਦੇ ਐਮ ਬੀ ਕੱਟ ਸਨ ਕੀਤੇ ਉਹਨੂੰ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਯਾਨੀ ਸਪਰੈਸ ਕੀਤਾ। ਉਹ ਇਸ ਗੱਲ 'ਤੇ ਆਪਣੇ ਡਰਾਮੇਬਾਜ਼ੀ ਬੰਦਾ ਯਾਨੀ ਉਹ ਵਾਲੀ ਬੀਬੀ ਲਾ ਕੇ ਬੈਠੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜੀ ਦੇਖੋ ਜੀ ਇਸਲਾਮ ਮੇਂ ਸ਼ਰਤੇ ਤੋਂ ਲਗਾਨਾ ਜਾਇਜ਼ ਨਹੀਂ, ਤੋ ਯੇ ਦੇਖੋ ਯੇ ਕੈਸੇ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਕੇ ਮੁਜਾਹਿਦੀਨ ਆ ਜੋ ਸ਼ਰਤੇ ਲਗਾਤੇ ਫਿਰ ਰਹੇ ਹੈ। ਉਹ ਥੱਲੇ ਬਹਿ ਕੇ ਲੋਕ ਜੀ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਸੀਂ ਸਹੀ ਆਉਂਦੇ ਜੀ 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 ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਆਉਂਦੇ ਤੁਸੀਂ, ਅਤੇ ਇਹ ਵੀ ਮਾਮਲਾਤ ਵਿੱਚ ਨਾ ਹੁੰਦੇ ਪਏ ਨੇ ਸਮਾਨ ਭਾਈ, ਪਾਰਟੀ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾ ਰਹੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ। ਜਿੰਨੇ ਭੌਂਕਣਾ ਨਾ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਕੇ ਭੌਂਕੇ ਨਾ, ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੇ ਕਿ ਇੰਝ ਦੇ ਮੁਖਾਲਫੀਨ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ਰਤ ਲਗਾਉਣਾ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਲਾਇਲ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਬਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਪਲੇਟਫਾਰਮ 'ਤੇ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਭੌਂਕੀ ਜਾਣ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਜਵਾਬ ਦਈਏ ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਉਹਦਾ। ਹਾਂ ਤੋ ਬਸ ਉਹ ਕਰ ਲੇ ਮੁਨਾਜ਼ਰਾ ਕਰਨਾ, ਉਸਮਾਨ ਭਾਈ ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਸੁਣੋ, ਆਪਣਾ ਦਾਵਾ ਰੱਖਦੇ ਹਮ ਆਪਣਾ ਜਵਾਬੇ ਦਾਵਾ ਰੱਖ ਕੇ ਸਾਬਤ ਕਰ ਦੇਗੇ। ਇੱਕ ਹੀ ਦਲੀਲ ਕਾਫੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਹੀ ਦਲੀਲ ਕਾਫੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਹੀ ਦਲੀਲ ਸ਼ਬਾਬ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਕਸਮ ਭਾਈ ਆਪਕੀ ਸਹੀ ਆਵਾਜ਼ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ। ਇਹ ਕਿ ਦਲੀਲ ਕਾਫੀ ਹੈ ਇਨਕੇ ਲੀਏ, ਸੈਯਦਨਾ ਸਦੀਕ ਅਕਬਰ ਰਜ਼ੀ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਕੇ ਹਵਾਲੇ ਸੇ ਹਮ ਇਹ ਕੀ ਹਦੀਸ ਰਵਾਇਤ ਬਿਆਨ ਕਰ ਦੇਂਗੇ, ਬਾਤ ਖਤਮ। ਭਾਈ ਦੇਖਾ ਜਾਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸਲਾਮ ਕੇ ਹਵਾਲੇ ਸੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਵੋ ਆਪਣੀ ਮੁਨਾਦੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਮੁਨਾਦੀ ਕਰਤਾ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਾਦੀਆਨੀ ਹੈ, ਉਸਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ 10,000 ਰੁਪਏ ਕਾ ਚੈਲੇਂਜ ਹੈ ਜੀ, ਜੋ ਮੇਰੇ ਇਸ ਕਿਤਾਬ ਮੇਂ ਦੀਏ ਹੋਏ ਦਲਾਇਲ ਕੋ ਤੋੜੇ, ਉਸੇ ਹਮ 10,000 ਰੁਪਇਆ ਇਨਾਮ ਕੇ ਤੌਰ ਪਰ ਦੇਂਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੋ ਜੇ ਇੱਕ ਮੁਨਾਦੀ ਕਰਨੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਾਦੀਆਨੀ ਕਰਤਾ ਥਾ,
कि भाई ये इस्लाम की सच्चाई है और इस्लाम की सच्चाई के मुकाबले पे जो आता है, और वो आए और उसको इस तरफ तवज्जो दिलवानी होती है। और इसी तरह वो सैयदना सिद्दीक अकबर रजी ताला उन्होंने जब वो जो जंग चल रही थी नबी अलैहिस्सलाम के दौर में ही, गालिबन के रूम जो है वो फतह हो जाएगा, या पता नहीं वो गालिब मगलूब हो जाएगा, इस तरह था वो रवायत मैं निकाल लेता हूँ। तो उसके ऊपर भी सैयदना सिद्दीक अकबर रजी ताला उन्होंने यही शर्त ही रखी थी। तो इस तरह की शर्त जो है ना वो और होती है जो कि इस्लाम की सच्चाई फतेह के लिए ललकारना मुनादी करना बिल्कुल जायज़ बन जाता है। और ये वक्त की नोयत जो होती है ना वो उसको देख के ये फतवा या फिर ये राय कायम की जाती है। वैसे आप आपस में शर्त लगाएं एक जुआ के तौर पे, जुए के तौर पे जिसको जुआ कहा जाता है, जो हराम है उसके तौर पर अगर आप लगाएं तो बिल्कुल, कि जिसका मुफाद इस्लाम को नहीं है, जिसका एक ज़ाती मुफाद है, जिसका मुफाद आपको ज़ाती है वो बिल्कुल हराम है। लेकिन जब ललकारा जाता है इस्लाम पे, किसी को कोई अटैक कर रहा है या आप अपनी मुनादी के लिए कि भाई वो इस्लाम के मुखालिफ है और मैं इसके ऊपर शर्त रखता हूँ इस बात पे कि इस्लाम सच्चा है, इस्लाम सच्चा है और मैं अपनी जायदाद अपनी जानो माल देने के लिए उसको तैयार हूँ, कि वो इस्लाम की सच्चाई पे आके खड़ा होता है, तो इस तरह बिल्कुल जायज़ बन जाता है। और बाकी बाबर भाई कोई मुनाजरा भी किसी मौजूआत पे हो रहा है कि बस यही रंडी रोने कादियानियों के चलने? मीर लतीफ तो घुस गया वहीं पे जहां से निकला था, वो तो नहीं बाहर आने वाला, कि उसने कोई इरादा किया है कि मैं दोबारा बाहर आऊंगा, मैं आके डिबेट करूंगा, मैं दलाइल दूंगा, कोई उसने ऐसी कोई बात की है? बस यही कुछ चलना है। मैं यार बहुत से पंगों में लगा हुआ हूँ, मैं जो वीडियो बनाना चाह रहा हूँ ना मैं उस पे लगा हुआ हूँ, और वो जो वीडियो है वो बड़ा ही तंग कर रही है, बड़ी तंग कर रही है, बड़ी मेहनत हो रही है उसके ऊपर, समझ नहीं आ रही। ये नीचे काशिफ चौधरी भाई हैं, अपने ही हैं ये? हाँ फ्रेंड लिस्ट में है मेरी, काशिफ भाई। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, काशिफ भाई कैसे हैं? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल। यार वो रात को सफीर भाई की ब्रॉड चलती है, खुदा का वास्ता है आप या
आसिफ भाई, दोनों में से कोई वहां पर हुआ करो, वहां बड़े उस्ताजी वो आते हैं, राफजी भी और मिर्जा जूनियर के स्टूडेंट्स भी, और उनको कुछ आता जाता नहीं है, और मेरी ये राफजियत के ऊपर कोई इलम ही नहीं है मुझे कुछ भी। मैं रात आया था, ऑनलाइन हुआ था मैं रात, और एक बारात चल रही थी, वो राफजी मिर्जा इंजीनियर के स्टूडेंट, उन्होंने सारों ने तस्वीर लगाई हुई थी, तो मैं गया और कोई काफ़ी 15 मिनट मेरी गुफ्तगू वहाँ पे हुई, और 15 मिनट की गुफ्तगू में वो तो कोई कोई आए, कोई भी कोई आए, मैं बैठा रहा, मैं कहा दो जवाब भाई, फिरकों की दुकानें बंद, और वो तसव्वुरी एक तस्वीर लगा के गौसे आज़म रजी ताला अन्हो की, और गंदी सी, यानी के जहाज़ पे, और नीचे लिखा हुआ क्या उड़ा करते थे, इस तरह की गुफ्तगू करके ना वो लगे हुए थे कि हम इतिहाद बैनुल मुस्लिमीन, हम इतिहाद बैनुल मुस्लिमीन कर रहे हैं। मैंने कहा ये कौन सा इतिहाद बैनुल मुस्लिमीन है कि भाई तुम नीचे गौस पाक लिखो और सवाल लिखो, ऊपर तुम गंदी तस्वीर बनाओ, और फिर लोगों को कहो कि भाई हम तो इतिहाद पैदा कर रहे हैं, तो ये तो इश्तियाल है। तो उधर से बात शुरू हुई थी, अभी 2-3 सवाल फिर उसके किए मैंने, तो वो एक लड़की आ गई, वो बक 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 बक, हम नहीं जवाब देंगे, हम उस पे लानत डालते हैं जो कुरान और हदीस के खिलाफ बात करे। तो मैंने कहा भाई बताओ ना ये कुरान और हदीस के खिलाफ है कि नहीं, जी हम आपको पर्सनल में सेंड कर देंगे। मैंने कहा पर्सनल में कहाँ पे देखा किसने, तुम कल को कहो मैंने पर्सनल में सेंड कर दिया था जवाब, और बाद में कहो कि इन्होंने देखा नहीं, तो मैं स्क्रीनशॉट इधर लगाऊं और तुम कहो ने जी डिलीट कर दिया, इस तरह की नहीं, मैं सामने करो बात, मैं इधर बैठा हूँ आधा घंटा 1 घंटा वेट कर लूंगा, लाओ हवाला जात। वो तो काफी उनकी कह लो कि वो अपनी खफत मिटाते रहे हैं। फिर वो उधर नुमान भाई भी थे, नुमान हाशमी भाई, वो भी आगे थे, लेकिन वो ही काम होना था जो होना था, कि दलायल कहाँ पे होने थे, सफीर भाई तो नहीं थे। तो मैंने उन्हें कहा था कि भाई अगर तुम अपनी बराड पे हिम्मत नहीं रखते बात करने की, आ जाओ हमारी बराड पे, देखें आ जाते हैं कि नहीं है, दानियाल नाम है उसका। कासम भाई, काशिफ भाई शेयर कर दें ब्रॉड, वो जो दानी आला है उसको भी मैं कर देता हूँ, उसने मुझे ऐड किया था लेकिन मैंने उसको एक्सेप्ट नहीं किया, वैसे मैं फिर सो गया, अब देख लेता हूँ कि वो है कि नहीं। नहीं यहाँ पे नहीं है, यार वो ना उनके पास बेचारों के पास पूरी एक्सेस भी नहीं है, क्या नाम है, सफीर किंग भाई के पास नेट भी उनका स्लो है, उन तक आवाज ही देर तक पहुंचती है, ये गुस्ताखियां करके उस वक्त तक फारिग हो चुके होते हैं, अजीब सी पोजीशन बनी हुई है। वहां आप में और आसिफ भाई में से कोई एक बंदा होना बहुत जरूरी है उनकी ब्रॉड पे। कोई ऐसा मामला हो ना काशिफ भाई, कोई ऐसा मामला हो तो उसका बेहतर हल है कि उसी वक्त बंदा कॉल कर दे, और कॉल करके कह दे कि आ जाए, क्योंकि किसी वक्त बंदा मसरूफ होता है तो फिर चलो बंदा उठ जाता है चलो, मैं उसी। आइंदा अब इसी तरह किया करूंगा, आइंदा मैं इसी तरह किया करूंगा। वैसे अपनी गुफ्तगू जारी रखी, जैसे कोई आ गया और कह उसने कहा कि भाई मैं इस मौजू पे बात करना चाहता हूँ, आओ ललकारे, उसको कहो ठीक है अभी हम यानी कि आपसे बात करते हैं, मुझे कॉल की आसफ भाई को की कॉल, वो आ जाएंगे। कल मैंने एक डाउनलोड की थी पीडीएफ, मिर्ज़ा कादियानी की बीमारी और मौत, उसके हवाले से मिल ही नहीं रही। अस्सलाम वालेकुम बाबर भाई, कैसे हैं?
जी, वो ना ये असल में बेसिकली कंफर्म्ड रिपोर्ट है मेरे पास, क्योंकि मेरी ना उधर थोड़ी इस्लाम दुआ है जिनके साथ इसका निकाह हुआ था, तो वो उनके सामने जिक्र करो ना इसका अगर, तो वो तो गुस्से से लाल पीले हो जाते हैं, थू थू करते हैं इसके ऊपर। वो जिनका ये नाम लेके शोहरत हासिल करती है ना कि फलां इंडस्ट्री वाले मेरे शौहर हैं, तो वो उनका मौकिफ ये है कि मेरे साथ जो है वो फ्रॉड हुआ है और चक्कर हुआ है मेरे साथ, और मुझे बाद में पता चला कि ये इसके, या अब आप देख लेना हमें भी कितने अरसे बाद इसका पता चला कि ये कादियानी अकायद रखती है। तो वो कहते हैं कि मुझे बहुत अरसे बाद पता चला, तो मैंने फौरन ही इसको छोड़ दिया था उसी लम्हे। ये कहती है कि वो कादियानियत की तरफ रागब थे इसलिए मैंने छोड़ा। नहीं, मेरी ना पर्सनल उनसे काफी सारी मुलाकातें हैं, वो ऐसा बंदा नहीं है, वो पक्का सुन्नी है, पक्का सुन्नी, और मैंने उसको काफी जगह से इंटरसेप्ट किया है चेक करने के लिए। तो उसके आबाओ अजदाद की भी पुराने बंदों से जाके पूछी है, तो वो बेसिकली ये हुआ ये था कि जिस गांव से ये आए हैं ना पाकिस्तान, वो गांव समझिए आपके 75% कादियानियों का था। अब जहां इतने सारे कादियानी हो तो वहां पर दूसरे गांव वाले यही समझते हैं कि वो कादियानियों का गांव है, लेकिन ऐसा नहीं है, ये कंफर्म रिपोर्ट है। क्योंकि मैंने अब मैं खुल के नहीं उस बात का इजहार कर सकता, मैं सिर्फ आम दबे लफ्ज़ों में आपको बता दूं, उन्होंने ना किसी जगह एक जिक्र हुआ ऐसे ही बैठे बैठे किसी दावत पे, तो वो इसका नाम सुनते ही जो है ना वो आपे से बाहर हो गए और उन्होंने वो जगह छोड़ दी। उन्होंने कहा कि जब मैं इस चीज से निकल चुका हूं, मैं बता चुका हूं कि मैं इस चीज को नहीं पसंद करता, और मुझे नहीं बताया गया था पहले, आपको पता है ये ऐसे ही करते थे अपनी, आजकल भी तकरीबन ऐसे ही होता है, आजकल तो चलो लोगों को ज्यादा इल्म हो गया, पहले इल्म नहीं था इन चीजों का, तो पहले ये अपनी लड़कियां दे देते थे इसी तरह करके शादी वगैरह, और बाद में पता चलता था फिर वो कि वो तो ये सूरत हाल है इनकी। तो काफी अरसा वो कहते हैं मैंने कोशिश की कि ये दीन इस्लाम की तरफ आ जाए और उस कज़ाब लईन पर लानत भेज दे, मैं ट्राई करता रहा कि ये रहे ऐसे, लेकिन इसके अकायद और नज़रियात जो है ना सामने, वो कहती थी हाँ ठीक है ठीक है, और पसे पर्दा जो है वो ये करती थी। तो मैंने मुशावरती पैनल में फोटोज भी डाली थी, मुझे भी लट्टू पट्टू डालने की इसने बड़ी कोशिश की है, और ना दिन देखना ना रात, मुझे कॉल कट मारनी है ने, और तो मेरी वाइफ ने आख्या खैर तो आया, ये कौन है खातून जो आपको बार बार कॉल करती है। फिर आपको पता है उसका दिमागी तवाज़ुन वैसे ही आउट है, वो बात मशरिक की करो तो मगरिब की शुरू हो जाती है, इसलिए मैंने फिर जो है ना वो उससे दूरी इख्तियार कर ली। बहरहाल वो जिनके बारे में ये कहती है ना, वो इंडस्ट्रियलिस्ट जो हैं उनका मैंने पिछले कुछ साल सवा साल से पूरा प्रॉपर चेकअप करवाया है, वो बाकायदा सुन्नी हैं, उनका इसके किसी भी तरीके से लेन देन नहीं है, बल्कि हमारे कई उलमा जो हैं वो उनके यहाँ जब ये हमारे मुकद्दस दिन आते हैं जैसे 12 रबीउल अव्वल हो गया और मुहर्रमुल हराम के दिन आ गए, तो वो ख़ास तौर पे अक्सर कराची से जो सुन्नी उलमा हैं उनको बुलाते हैं, फिर फैसलाबाद से बुलाते हैं, तो ये कि वो उनका पता लगता है कि उनके दिल में इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। जी माशाल्लाह बिल्कुल सही है। कश्यप भाई, कश्यप भाई आपने वीडियो वो देखी थी मुकम्मल के नहीं?
जी, वो मैं मुकम्मल तो क्या उसको देखता, जहाँ पे उसने उलमाए कराम, असातिज़ाए कराम के बारे में बकवास की, उससे आगे तो देखने की ज़रूरत ही नहीं थी, क्योंकि उससे आगे उसने गुस्ताखी ही करनी थी। बहरहाल, आपकी वीडियो मैंने मुशावरती पैनल में डाल दी थी, काफ़ी सारे साथियों ने वो देख ली होगी वहाँ पर। उसमें एक पॉइंट उसने ये बोला है कि आज के बाद अगर किसी ने मेरे खिलाफ अपनी जबान खोली तो मैं मुझे हर एक बंदे का पता है, मैं तुन देंगी, हैं जी, जबानें बंद हो जाएंगी इनकी। यानी उसने धमकी दी है साफ साफ जी कि जी मेरे, आपको पता है कि मुझे ताल्लुकात हैं बहुत ज्यादा, तो मैं पता है, कोई बताऊंगी बात नहीं, आपको। वो मुझे पता है उसने क्या करना यार वो है। मुझे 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 ऐसे करे ना, मुझे नीचे लटा के ना, अगर वो नहीं, बोल भी ना वो कर आप मुझे, और अगर मैं जो मुझे है नीचे वो लटा के मधोल दे ना, मैं कहता हूँ मान जाऊंगा। आप और मैं तो किसी खेत की मूली नहीं है, ये बड़ी गेम है भाईजान। ये बड़ी मूली है। तो शुक्रिया, मैं यार साथ साथ चलो, चैलेंज चैलेंज एक्सेप्ट करना चाहिए, चैलेंजेस से खेलना ही जो है ना वो मजा आता है जिनको ना, चैलेंजेस से खेलना बगैर वैसे बंदा डर जाए या बंदा जो है वो दमक जाए, ये ऐसे तो नहीं ना। हम तो कह रहे हैं कि भाई वो अपना ललकारे और कहे कि मैं ऐसे कर दूंगी, मैं भाई हाजिर हूँ, मुझे नीचे लटा के मधोले, मुक्के मारे, मुझे कसीटे, करे तो सही कुछ। बहरहाल जी, अल्लाह पाक, बस अल्लाह पाक बचा सकता हमें इन मुनाफिकीन से, इन जलीलों से, जो इस्लाम में, इस्लाम का जो है बस चादर ओढ़ लेते हैं। और हम भी मुसलमान हैं, हम भी मुसलमान हैं, हमने तो जो है कोई ममानत जो है ओरल सेक्स की छोड़ी नहीं है, तो हम तो मुसलमान हैं पक्के पक्के, हमने मिनी जो है खुदा बना ली है, हम तो मुसलमान हैं, है जी। लाख लाख उस्मान भाई, अच्छा कल कल शामी आसफ भाई अपनी बरात है ना, आइंस्टाइन भी बने हैं सर। वो क्या नहीं, ओ जी, साइंस उत्थे स्टार्ट हुई सी जी, जी जूझ मजूझ ते दूसरे हजरत जुलकरनैन जेड़े सन, वो यानी सियारिया तू बाद किते, यानी स्पेस च किते कुछ होया, वो होया ते फलां होया, ते फिर मैं भी नहीं, यानी 20 मिंटा का मुजतहिद बन गया बिच, है जी। तो फिर अच्छा बतेरी उत्थे जेड़ा है ना साइंस स्टार्ट हुई सी, ते पता किसे भी नहीं नहीं सी। तो आपस ही लगे हो ऐसे कि कोई आया सी। नहीं, आपस ही शुरू हुए क्योंकि जेड़े नवे मेंबर बने ना आसफ भाई दी बराड़ दे, उन्होंने बड़ा शौक है जी साइंस का, तो फिर तो आप पता वे 20 मिंटा च मुझे तो बंदा यानी किंज बन सकता वे, तो फिर बन जी रहा ही भी नाल, वो फिर मजाज हाँ, मुताबक ही ना समान भाई। वैसे एक बंदे हैं वो मेरे ख्याल से लाहौर के हैं या शायद हैं, वो उलमा में से हैं, तो उनका क्लेम ये है, उनका क्लेम है कि भाई मुझे अगर इन्वेस्टमेंट मेरे साथ गवर्नमेंट मिलके करे मेरे साथ, तो मैं वो जगह जो कि मैं पहले विजिट कर चुका हूँ, वो मैं जगह बिल्कुल जो निशानियाँ हैं अहदीस और कुरान में और जो पीछे भी चली आ रही हैं रवायात, इससे पहले बनी इसराइल की, तो उन रवायात की बुनियाद पे अगर मुझे सपोर्ट किया जाए, इन्वेस्टमेंट मुझे दी जाए, तो मैं उस जगह को तलाश कर लूँगा, उस जगह को कि जहाँ पे हज़रते ज़ुलकरनैन अलैहि सलाम ने, उन्होंने वो दीवार बनाई थी, और उस दीवार के दूसरी तरफ वो याजूज माजूज हैं कि वो जब दीवार गिर जाएगी तो वो फिर इस जगह पे, यानी कि वो इस तरह के खून खवार के भूखे और दरियाओं का पानी तक वो ख़त्म कर देंगे, उनकी अफवाज जो हैं वो इतनी तेज़ी से निकलेंगी, और किसी से भी उनको लड़ने की ताकत नहीं है, वो सिर्फ़ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दुआ से उनके गर्दनों में कीड़ा पड़ेगा तो वो फिर मरेंगे, वरना कोई भी दुनिया की अफवाज भी जितनी है वो उससे लड़ने की ताकत नहीं रखती।
नहीं तो नहीं उस्मान भाई, फिर तो ये ऐसा कर ही नहीं ना सकते हैं जी, क्योंकि ये तो एक बड़ी निशानी है क़यामत की। फिर तो ये आलम जो हैं, जो भी हैं, ये चाहे जितनी मर्जी इन्वेस्टमेंट लगा लें, इसकी मिसाल भी मौजूद है ना फिर नहीं, वो के। जगह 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 की निशानदेही हो सकती है, ये है कि उस जगह के आर पार भी जाके ये मुमकिन नहीं बल्कि हो गई ऐसा है कि उनका जहूर, उनका जहर होना, उनका देखना जो है वो अल्लाह ने छुपा दिया हुआ है। तो वो जगह की निशानदेही जो हो सकती है, क्योंकि वो जो अल्लाह ताला ने निशानियां और कुछ अहदीस, कुछ पहली की रवायात, उन निशानियों के तौर पे अगर कोई रिसर्च करे, इन्वेस्टमेंट लगा के उस पूरी टीम जाए और टीम वहाँ पे वो निशानदेही कर सकती है उस जगह की। और यहाँ तक कि अगर वो जगह, अगर वो दीवार ज़मीन के अंदर तक भी चले गई हुई है, उसकी भी निशानदेही हो जाएगी, क्योंकि उस दीवार का जो मटेरियल है, वो उस दीवार का जो मटेरियल है वो तो वाजह तौर पे पता है कि इस मटेरियल से उन्होंने वो तांबे से वो उसको फिल किया और एक दीवार फिर खड़ी की, तो वो तो मटेरियल मिल जाएगा। तो फिर वो आजकल के आपको पता है इंस्ट्रूमेंट भी ऐसे हैं कि उससे फिर वो पता चल जाता है कि फलां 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 जगह पे ये दीवार है, तो वो निशानदेही हो सकती है। जी बिल्कुल सुमान भाई, हो सकता है ऐसा, बिल्कुल ऐसा हो सकता है। लेकिन मैं ये इसमें जो मेरा मकव ये है कि जब हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अनहो सरकार को जब एक वो जो बच्चे पे शक हुआ था कि ये दज्जाल है, तो नबी पाक ने फरमाया था कि तुम इसे मारना पाओगे अगर ये दज्जाल है तो। हाँ जी, तो मैं तो समझता हूँ इसका फायदा नहीं है वैसे, वैसे कुछ भी जो है ना असल है नहीं होने वाला, बस अपने नाम ही बना यार, सकेंगे ये तो अल्लाह ताला का काम, अल्लाह ताला ने फरमाया ना कि मेरी जमीन में घूमो, निशानियां मिलेंगी, गौर व फिक्र करो, और ये तो अल्लाह के हुक्म से ही होगा। अब देखें, दजाल है, दजाल तो नहीं आया अभी तक, लेकिन सहाबे रसूल ने देखा है कि जब उनकी जो सवारी थी वो समंदर में, उनको रास्ता भूल गया, तो वो एक ऐसे जजीरे पे, ऐसी जगह पे जाके पहुंचे कि वहां पे उन्होंने पे जकड़ा हुआ वो दजाल जो था उसको देखा, और सारी निशानियां जो नबी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई थी वो उसमें पाई, और फिर वो उधर से वापस आए और आके नबी अलैहि सलाम को वो बताया। तो वो सहाबे रसूल ने देख नहीं लिया था, देख लिया था, और बाकायदा नबी अलैहिस्सलाम ने तस्दीक कर दी, बिल्कुल वही है वो, और वही क़यामत के करीब जो जब उसका वक़्त होगा वही निकलेगा, और वो एक ऐसे जजीरे पे है, और जिसको दोबारा भी जाके तलाश किया गया नहीं मिला, वो रास्ता अल्लाह ताला ने दिखाना था और नबी अलैहिस्सलाम की बात को सच करके दिखाना कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया दी इसमें, क्या मैंने सच नहीं कहा था? तो गवाही दी साहबा ने, बिल्कुल आपने सच कहा था, वैसे ही हमने पाया और दजाल को देखा उन्होंने और मौजूद पाया वहां पे उन्होंने, और उसकी निशानियां देखी। तो उसके बाद देख लें अल्लाह ताला ने उस रास्ते पे, हालांकि उनको भटका दिया रास्ता, और भटके तो उनकी कश्ती जो है वो उस पार जाके लगी जहाँ पे दजाल था, उस जजीरा में छोटे से, तो फिर वो वापस भी आ गए, और आके बताना भी मकसूद था कि अल्लाह ने वापसी का रास्ता भी दिखाना था, फिर आके बताना भी था, सरकार की बात की तस्दीक भी करवानी थी। तो उसके बाद नहीं अब कोई भी जा सका, समझे ना? तो ये एक ऐसा भाई, इम्तिहान है कि आपने गैब पर, आपने ऐसी बातों पे ईमान लेकर आना है, ये मजबूत ईमान वाले की अच्छा निशानी है कि सुमान वो। भाई, जी उधर कुरान शरीफ में जब हजरत करने का जिक्र आता है तो साथ में आता है कि वो जो मखलूक होगी वो ऊंचाइयों से उतरे, क्या था? क्या यानी वो जो मखलूक है वो ऊंचाई से उतरेगी, यानी जो मैं थोड़ा ऊंची बोले हैं कासिम भाई। सुभान भाई, मैं बोल रहा हूँ, मेरी आवाज आ रही है? हाँ जी, मैं बोल रहा हूँ कि वो जब जिक्र आता है ये यजूज मजूज का और हजरत जुलकरनैन का, तो वो आता है कि ये जो कौम है ये ऊंचाइयों से उतरेगी, तो ऊंचाइयों से मुराद फिर क्या हुआ? क्योंकि मुझे नहीं, मैंने लफ्ज नहीं पढ़ा कि वो ऊंचाइयों से उतरेगी, ये लफ्ज नहीं पढ़ा। हाँ ये है कि वो जहाँ पे जगह की निशानदेही की है ना, वो एक वो दो पहाड़ है, और दो दो पहाड़ के दरमियान एक रास्ता है बहुत बड़ा और बहुत खुला रास्ता है,
उस दो पहाड़ के दरमियान एक दीवार की निशानदेही हुई है, तो हो सकता है कि वो फिर जब वो दीवार टूटेगी, ख़त्म होगी दीवार, जब वो इंशाल्लाह भी कहेंगे, तो वो फिर पहाड़ जो है, तो वो पहाड़ की दीवार से हटेगी, तो वो फिर नीचे कोई उतरेंगे, ये हो सकता है। लेकिन मैंने वो लफ्ज़ नहीं पढ़ा कि वो ऊंचाइयों से उतरेंगे, अगर मैंने नहीं पढ़ा तो ये हो सकता है, मैं भूल गया, मेरी नज़र से नहीं गुजरा, लेकिन आपकी बात हो कल सकती है ठीक है। अगर कल आसफ भाई बता रहे थे इसके बारे में, तो मैंने वहाँ से सुना था। यानी पहले मुझे भी यही था कि ये, क्योंकि कल भी मैंने उनको यानी यही मौका बोला था कि दो पहाड़ों में जो है ना वो बनाई गई है, दीवार बनाई गई है ऊंचाई पे। तो वो भी बोले थे जी शायद, यानी क्योंकि कुछ लोगों का मतलब ये है कि वो यानी वो जो है ना वो आउट ऑफ स्पेस, यानी कि ना ये हमारी ज़मीन से बाहर का वाक़या हो सकता है। कुछ लोगों का मतलब यानी ये भी है, जो यानी वो आसमान से आएगी मखलूक, तो उनको कोई रोक नहीं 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 सकेगा, नहीं आसमान ये से तो मतलब भी है नहीं, लोगों का। नहीं, उस वक़्त की जो कौम थी वो उससे तंग थी, याजूज माजूज से वो तंग थी, वो आते थे और आके फिर नुकसान देते थे कौम को। तो जब फिर हज़रत ज़ुल्करनैन का वहाँ से गुज़र हुआ, तो कौम ने गुजारिश की कि ये फलां जगह से इधर से आते हैं, और जब भी आते हैं आके हमारे जानो माल का नुकसान, शदीद नुकसान करके जाते हैं। हमने हर काम कर देखा है, तहफ़ुज़ात के जितने भी मामलात थे वो हमने कर देखे हैं, लेकिन हम कामयाब नहीं हो सके, आप हमारी इस पर मदद करें। तो फिर वो हज़रत ज़ुल्करनैन को उन्होंने निशानदेही की कि वो यहाँ से आते हैं, तो वो फिर आसमान तो ना हुआ, हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम ने उनको उस जगह को पाया कि जहाँ से वो निकलते थे आते थे, और उस जगह के पे कहा कि मेरी मदद करो, फिर इतना जो तांबा है वो लेकर आए, और फिर उसको चुनवाया, उस तांबे की दीवार बनाई और उसको ढक दिया कि अब नहीं आएंगे, नहीं और सुमान फिर अल्लाह ने भाई, फरमाया। फिर बताएं कि वो कौन सी ऐसी जगह थी जहाँ पे हजरत जुलकरनैन जो पहुंचे थे, जहाँ पे उन्होंने यानी सूरज को गुरूब होते हुए देखा था। मैं कह रहा हूं कि आसमान उसके भाई बारे में, उसके बारे में काफ़ी निशानदेही तो हो चुकी हुई है। कुछ तो कहते हैं कि ये वही दीवार है, एक दीवार मिली है, कुछ तो कहते हैं कि ये वही दीवार है, लेकिन जब वो दीवार खड़ी कर दी ना, तो अल्लाह ताला ने उसको क्योंकि क़यामत के लिए मुख्तस किया हुआ है, ख़ास किया हुआ है कि वो क़यामत के नज़दीक ही हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आने के बाद ही निकलेंगे, तो ये जो है वो अल्लाह ताला ने उनको दुनिया की निगाह से ओझल कर दिया है। जैसे आलमे बरज़ख है, आलमे बरज़ख है, और जैसे कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जो जन्नतुल बकी है, और मेरे घर मिंबर से लेकर वो जन्नतुल बकी तक, ये जन्नत का हिस्सा है, लेकिन वो जन्नत हमें दिखाई तो नहीं देती ना, जन्नत की जो खूबसूरती है अगर वो देख लें तो इंसान जो है वो जिस तरह के जहन्नम भी है, और दिखाया गया उसको, फिर अल्लाह ने छुपा दिया, फिर जन्नत दिखाई गई छुपा दी, तो वो हालांकि हमारी नज़रों से ओझल है, वहीं पे है, वो उसी जन्नत का टुकड़ा है, लेकिन हमारी नज़रों से वो ओझल है। उसका जो मटेरियल है, उसकी जो साख्त है, वो हमारी जो दुनिया में आँख है वो उसको देख नहीं पा रही, तो इसी तरह वो हिस्सा भी अल्लाह ताला ने उसको ओझल कर दिया है, शऊर नहीं है, हमारे पास इतनी ताकत नहीं है कि उसको देख सकें। फिर कुर्बे क़यामत आजमाइश के तौर पर अल्लाह ताला अपनी कही हुई बात को मुकम्मल फरमाएंगे, और उनको इंसान की आंख पे जाहर कर देंगे, और वो बाहर निकलेंगे और आके वो तबाही मचाएंगे, इतनी तबाही मचाएंगे कि फिर वो जो भी उनके रास्ते में आएगा उसको तबाह करते जाएंगे, दरियाओं को तबाह कर देंगे, वो पहाड़ जो हैं वो रेजा रेजा कर देंगे, इस तरह की बहुत सी जो निशानी हैं, यहाँ तक कि वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के सामने आएंगे और मुकाबला करेंगे, लेकिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बताया जाएगा कि इनसे लड़ने की किसी के पास भी ताकत नहीं है, तो उन पर वही की जाएगी, और फिर वो दुआ फरमाएंगे, और उस दुआ के नतीजा में उनकी गर्दनों में कीड़ा ऐसा पड़ेगा कि वो उन कीड़ों से, यानी कि यहाँ से ये भी ज़ाहर होता है कि उनकी गर्दनें भी हैं, अब वो क्या हैं कैसी हैं ये मालूम नहीं, कि वो एक अलग से मखलूक नज़र आएंगे, या कि वो इंसानों की तरह ही एक बहुत बड़े इंसान होंगे, कैसे होंगे, ये एक तखयलात तसव्वुरात है जिनको हमने नहीं जानना। तो
गर्दनों से पता चलता है कि उनकी गर्दनों से पे कीड़ा पड़ेगा, और फिर ये भी पता चलता है कि जब कीड़ा पड़ता है तो फिर उसका नुकसान एक बॉडी को किस तरह होता है। तो फिर उनकी भी एक बॉडी है इस तरह की बॉडी के जिस तरह के इंसान को उससे नुकसान होते हैं, अगर कोई कीड़ा पड़े तो उससे फिर डेथ होती है, तो उनका भी ऐसी ही जिसामत होगी। नहीं सुमान भाई देखें, कई लोग कहते हैं वो जो है हज़रत याफ़स अलैहिस्सलाम की का हिस्सा थे, तो ये भी इतनी है वो हज़रत याफ़स अलैहिस्सलाम है हाल में, क्या नाम था उनका? आवाज़ नहीं आपकी सही आ रही। मैं बोल रहा हूँ कि कई लोग बोलते हैं ये जो यजूज मजूज है ये हज़रत याफ़स अलैहिस्सलाम थे, कौन से यानी नबी की कौम में से बताए जाते हैं? आल में से हैं, उनकी आल हैं हज़रत जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह अन्हु। नहीं, ये यजूज मजूज की बात कर रहा हूँ। नहीं मालूम नहीं क्या कह रहे हैं। वो हज़रत याफ़स अलैहिस्सलाम का कोई जिक्र आता है? जाफ़र कह रहे हैं आप? नहीं यार याफ़िस। याफ़िस नहीं, मालूम नहीं। अच्छा फिर छोड़े, मुझे ये बताएं कि क्या कब्र में नमाज के बारे में जो यानी पाबंदियाँ हैं वो जो ज़मीन पे पाबंदियाँ वहीं यानी आलम बरसख में भी होती हैं क्या? कोई लहदा यानी कि लहदा हो सकता है? नहीं वो उसका अलहदा है, दुनिया के अहकाम अलहदा हैं और बरज़ख़ के अहकाम जो हैं वो अलहदा हों, उनका तो वक़्त का भी बड़ा डिफरेंस होगा। जिस तरह के आप ये चले जाएं ऊपर, जितना आप ऊपर जाते जाएं आसमान की तरफ, जिस तरह के अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया कि ज़मीन का जो है वो कितने साल जो है वो ऊपर के एक दिन बनता है, 1000 साल ज़मीन का आसमान का एक दिन बनता है, तो टाइम ड्यूरेशन जो है ना वो बिल्कुल डिफरेंस हो जाता है। 1000 साल ज़मीन का आसमान का एक दिन बनता है, तो अभी 2.5 दिन भी जो है वो मुकम्मल मेरे ख्याल से नहीं हुए ईसा अलैहिस्सलाम को गए हुए, 2.5 दिन कह लें आप, तो ये डिफरेंस हो जाता है। तो इसी तरह हम कह सकते हैं कि यहाँ की जो डिफरेंस है बरज़ख़ का और हो सकता है, और वहाँ पे जो अहकाम हैं वो तस्बीहात है, वो यहाँ पे जो हम असल में सुमान जान के सुन्नत जान के कोई अदा कर रहे होते हैं ना, तो वो ये है कि हम शरीयत पे पाबंद होते हैं कि शरीयत से हम जब हटते हैं तो गुमराह होते हैं, हम पे गुमराही का लेबल लगता है, हम पे कुफर का फतवा लगता है कि हम जब शरीयत से हटते हैं और शरीयत के ख़िलाफ़ चलते हैं। तो जो आलम बरज़ख़ है जब मोमिन वहाँ पे जाता है तो उसके लिए तो वो फिर एक जन्नत है, जन्नत का टुकड़ा होता है उसकी कब्र के बारे में। तो जब जन्नत ही मिल गई, जब जन्नत का हुक्म ही आ गया उसके ऊपर और उसको आसाइश उसको आसानियाँ पैदा हो गई हैं, तो अब वो जो मुस्तहबात हैं जो फ़राइज़ हैं जो सुन्नतें हैं वो सारी की सारी जो है ना उससे उठ गई, अब उसने तस्बीहात करनी है। वो तस्बीहात 24 घंटे भी नमाज में रहें और 24 घंटे नमाज पढ़े और उसके ऊपर वो शरीयत दुनिया की शरीयत का लागू नहीं होती। और ये तो अभी रिसेंटली एक क्लिप आया मुफ्ती मुशाहद हुसैन साहब का, मिर्ज़ा इंजीनियर मलहून ने मौलाना अलियास अतार कादरी दामत बरकातुल आलिया के ऊपर एतराज़ किया, देखो जी उन्होंने मुफ्ती दावत इस्लामी को देखा कि वो कब्र में नमाज ज़ोहर अदा कर रहे हैं, तो नमाज ज़ोहर में तो वो सिरी नमाज में तो वो किरात होती नहीं है, इमाम तो खामोश होता है, तो वो दुनिया पे क्यास दुनिया की शरीयत को क्यास कर रहा था बरज़ख में। तो बरज़ख में तो 24 घंटे अब देखे मूसा अलैहिस्सलाम नमाज अदा कर रहे थे जब अक्का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा, ठीक है, और उसी ही लम्हे जो है वो नबी अलैहिस्सलाम के पास भी पहुँचे और उनके पीछे भी नमाज अदा की। तो अब कोई कहे कि देखें जी वो मूसा अलैहिस्सलाम कौन सी नमाज अदा कर रहे थे और वहाँ पे कौन सी नमाज अदा की, तो बरज़ख़ में और मामलात हैं, उनके एक छुट्टी है, वो तो तस्बीहात का दौर शुरू हो गया, वो अल्लाह की पाकी शुक्र अदा करते हैं वहाँ पे कि अल्लाह ताला ने हमें
जो हमारा असल मुकाम था, आसाइश थी, वो दे दी गई है हमें, हयात एक दे दी है और हम यहाँ पे आराम फरमा है, ना उनको थकावट है, ना उनको इस तरह की के कोई मुश्किलात है जो दुनिया में है, ना शरीयत की पाबंदी है उनके ऊपर। ये पाबंदी जो है ये तो इम्तिहान है। पाबंदी आप करते हैं जब आपको सजदे सहव करना पड़ जाता है, ये पाबंदी है कि आपने गलती की है तो अल्लाह के हजूर दोबारा से आप सजदा साफ करके शुक्र अदा करके तो आप अपनी नमाज को मुकम्मल करते हैं, तो ये पाबंदी फिर उधर होगी नहीं होगी, समझे ना। ये बिल्कुल ऐसा ही है, यही इतराज़ वो ही मैं असल में पूछना भी यही जो है ना इतराज़ ही था मिर्ज़ा इंजीनियर का, क्योंकि मैं वीडियो भी देखी है ना, चले मैंने कहा सी थोड़ा सा सामान भाई से भी बात हो जाए, शायद बात पता हो ना वीडियो का। हाँ तो दलील हो ना, देखो कोई बात करनी है ना तो उसके पीछे दलील होनी चाहिए कि आपको पता चल जाए कि हाँ भाई आलमे बरजख में ये अहकाम अल्लाह ताला ने बयान फरमाए हैं, ये अहकाम जो हैं वो बयान फरमाए हैं, लिहाजा उन अहकाम के अलावा अगर किसी को ख्वाब में या किसी को अल्लाह ताला पर्दा हटा के दिखा देता है, सुनवा देता है, ठीक है, तो उन अहकाम के ऊपर वो अगर नहीं चल रहा तो हम कहेंगे नहीं भाई ये बंदा जो है वो मुश्किलात में है, अल्लाह ने जो बरज़ के अहकाम बताए ना ये उसके खिलाफ चल रहा है। हाँ जी, तो वो तो है नहीं, उसको कयास कर रहे हैं दुनिया पे। वो सूरह मुल्क जो पढ़ रहे थे साहबी रसूल और उन्होंने खैमे गाड़े, ये गालिबन हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हु काफ़िले के साथ थे, तो जब उन्होंने खैमे गाड़े और जब खैमा गाड़ा जिस जगह पे तो वो कब्रे मुबारक थी, तो अंदर से फिर आवाज़ आने लग गई, सूरह मुल्क की तिलावत हो रही थी। तो अब मकसद क्या था उम्मत को बताना कि जब नबी अलैहिस्सलाम को आके साहबा ने बताया कि हमने ऐसे ऐसे खैमे गाड़े और वहाँ पे कब्रे मुबारक थी और साहबे रसूल थे और उनसे उनकी कब्र से ये आवाज़ आ रही थी, सूरह मुल्क की तिलावत हो रही थी, तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी फजीलत बयान कर दी उस सूरह की कि इस सूरत की पढ़ने की ये फजीलत है, तो अल्लाह ताला ने सुनवा भी दिया और अल्लाह के नबी के मुँह से वो मुँह मुबारक से वो फजीलत भी बता दी, जैसे कि वो शैतान ने आके आयतल कुर्सी का बताया तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ी ताला उन्होंने तस्दीक पहले की। इसका तो ये हुआ ना कि अगर आपको कोई फासिक को फाजर कोई ऐसी इतला दे, जैसे कि वो चोर बन के आया था तो वो ऐसी इतला आपको दे, फासिक को फाजर चोर जानी शराबी आपको ऐसी इतला दे तो ज़रूर उसकी तस्दीक कर दें, तो नबी अलैहिस्सलाम ने उसकी तस्दीक की, आपने उसकी फजीलत बयान कर दी आयतल कुर्सी की, इस आयतल कुर्सी की फजीलत बयान कर दी, तो जहाँ जहाँ पे भी ज़रूरत पड़ी उम्मत को तालीम देने की अल्लाह ताला ने वहाँ वहाँ से वो पर्दे हटा दिए, वहाँ वहाँ से वो चीज़ें सुनवा दी, वो दिखा दी और अल्लाह के नबी जब वो कुफार थे जिनको जहाँ जहाँ पे अल्लाह के नबी ने फरमाया था वहीं वहीं पे वो कत्ल हुए, तो उनसे कलाम किया हज़रत उमर रज़ी ताला उन्होंने फरमाया कि क्या ये सुनते हैं, तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये तुमसे भी ज़्यादा सुन रहे हैं इस वक्त मुझे, तो अल्लाह ने ये भी वाज़िया फरमा दिया, यहाँ पे भी एक अकीदा हमें बता दिया कि जब वो मर भी गए हैं हालांकि वो कुफार थे, मुसलमानों का तो अकीदा है कि ये कुफार हैं, ये भी अपनी कब्र कब्र में ज़िंदा हैं, इनको इनको रूह अता की जाती है और तकलीफ़ होती है जिस्म को, अगर रूह निकाल दी जाए तो जिस्म को तकलीफ़ नहीं है, तो जब अजाब होगा तो ज़ाहरी बात है कि जिस्म में रूह को लुटाया जाएगा और उस जिस्म में फिर तकलीफ़ ऐसे ही महसूस होगी कि जब उसको अजाब दिया जाएगा तो उस तकलीफ़ को वो महसूस करे, तो एक मुर्दा जिस्म को तो कैसे तकलीफ़ होगी, उसके साथ जो मर्जी किया जाए उसको तकलीफ़ ना होगी, तो हम तो ये भी अकीदा रखते हैं कि जो कुफार हैं कुफर करने वाले हैं उनकी भी ज़िंदगी है बरज़ख की, लेकिन उनकी ज़िंदगी मुश्किलात की है अजाब की है, और मुसलमान की ज़िंदगी मोमिन की ज़िंदगी वहाँ पे खुशी की है आसाइश की है अच्छी है। हमारे साथ सिर्फ हजूर आए हैं जी जनाब, सिर्फ हजूर साहब। हेलो
यार ये कोई एथियस्ट ना हो, चलें देखते हैं इसकी डीपी क्या। से तो ऐसे फील हो रहा है। भाग गया भाग गया जी, कोई एथियस वगैरह ही थे जो सिर्फ हजूर शायद हो सकते हैं। मैं उन पर इल्जाम नहीं कोई कोई लगाना चाहता, लेकिन हो सकते हैं क्योंकि उनकी डीपी ऐसी थी जो आजकल जो एथियस बहुत ज्यादा यूज कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल ये चाल है आपका दोस्तों? फ्रेंड भी है सुमान भाई? जी, ये वो अपना ही बंदा है चलो जी, वो लाला चलो ठीक। लाला भाई उस्मान साहब, भाई, मुझे एथियस बनाने कौन फिर रहा है? मैं उस्मान भाई, मैं उस्मान भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल चाल है? वालेकुम सलाम। उस्मान भाई पहचाना है? खान बात कर रहा हूँ जी। नहीं पहचाना नहीं है, मैं काफी देर टिकटॉक से जरा दूर रहा हूँ, मेरी आवाज आपसे और दे रही रसूल अमीनी थी साहब से। जी ज़ियार रसूल अमीनी साहब से मुबशिर शाह साहब से, सब लोगों से आपका नंबर पूछ पूछ के खान भाई को तंग, प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं। फिर मैंने आप उस्मान भाई, ये वो खान है ना जो आबिद भाई के रोड पे बैठता है? नहीं मुझे नहीं मालूम, मैं क्या सराई है, क्या सराई कर लेते अच्छा हैं अच्छा उसको मुझे उसकी पहले उसकी फरमाइए। ये उसकी दूसरी आईडी है ना, काशी भाई को भी बताया, बाबर भाई को भी बताया। खैर मुझे नहीं मालूम, और बस ठीक है, आप गुफ्तगू करें कोई मौजू, कोई किसी मौजू पे कोई सवाल है, सवाल करना चाहते हैं कोई करें बात, गुफ्तगू आगे बढ़ाएं, चुप ना रहें ना, जो जिसके दिल में जो कोई बात आ रही है वो करें बात। हमारे दिल में, मेरे दिल में ये बात आ रही है कि इस पे हजारों दफा लानत, और इसके जो छोटा मिर्दा है, छोटा मिर्दा 5 रुपए, बड़ा मिर्दा 10 रुपए, वो वाला दोनों पे लानत बेशुमार से। अब तो मिर्जा की जो है वो एक नया नया, जब ये कह लो कि 5-6 साल से जब इसने ये काम शुरू किया गुस्ताखियों का, बड़ा ट्रेंड रहा इसका सोशल मीडिया पे, खूब इन्होंने व्यूज कमाए, खूब पैसा बनाया, और अब तकरीबन तमाम के तमाम सोशल मीडिया यूज़ करने वालों को पता चल गया हुआ है कि अब इसकी जितनी खबासतें, गुस्साखियाँ, हरामजदगियाँ हैं, ये एक रंडी की तरह है कि वो रंडी खुद को वायरल करना चाहती है, और वायरल होती है और कहती है कि चलो बदनाम होंगे तो क्या नाम ना होगा, वो काम इसने पकड़ा हुआ था। अब काफ़ी लोगों को पता चल गया है, मेरे ख्याल से अब इसकी इतनी वक्त, इसकी इतनी वो वैल्यू नहीं रही, लोग जो इसको प्रमोट करने वाले हैं उनके पास चले जाओ तो वो पहला लफ्ज़ ये करते हैं कि हम इसकी कुरानो हदीस के खिलाफ कोई बात नहीं मानते। मैं रात भी एक ब्रॉड पे गया, मैंने कहा मुझे ये तो बताओ, आपने 2 बार ये जुमला अदा किया, मुझे ये बताओ कि आपको कैसे पता चलेगा कि ये बात उसकी कुरान और हदीस के बिल्कुल खिलाफ है, या तो आप उसको उससे ज़्यादा बड़ा अपने आप को आलिम, मुजतहद, फकी समझते हैं कि आपको पता चल जाता है कि ये बात उसकी कुरान और हदीस के खिलाफ है, उसको नहीं पता चलता, वो कहता है मेरी बात बिल्कुल 100% ठीक है, कुरान और हदीस के ऐन मुताबिक है, आप कहते हैं नहीं, फैसला कैसे होगा, फैसला बताएं, या तो आप अपना दावा करें कि हम भाई उससे ज़्यादा बड़े मुजतहद हैं, वो तो कहता है मैं मुजतहिद बनाता हूँ 20 मिनट के अंदर अंदर, बल्कि 2 मिनट के अंदर अंदर, आप कहते हैं कि नहीं उसको कख नहीं पता, तो ये सिर्फ आपका भागने का एक तरीका है और कुछ भी नहीं है। मैं अभी आपसे सवाल कर लेता हूँ, आप मुझे बता दें कि ये कुरान और हदीस के खिलाफ है कि नहीं, लोगों को पता चल जाएगा। वो मैंने मौला अली रजी तआला अन्हु के हवाले से उससे पूछा रात को,
کہ سرکار نے مولا علی نے خوارج کے جنازے پڑھائے ہیں، اور مرزا انجینئر کہہ رہا ہے کہ انہوں نے مولا علی کو کافر کہا۔ اب بتاؤ کہ مولا علی رضی اللہ عنہ کو وہ کافر بھی کہتے تھے، مشرق بھی کہتے تھے، اور ان کے ساتھ قتال بھی کیا، پھر ان کے لیے جنازے پڑھے، ان کے لیے مغفرت کی دعائیں کی، ان کو اپنا مسلمان بھائی کہا، تو خوارج تو ہے جہنم کے کتے۔ اب آپ بتاؤ کہ یہ بات اس کی شریعت کے عین مطابق ہے خلاف ہے؟ لو، کہتا ہے جی میں آپ کو حوالہ دوں گا۔ میں کہا جی حوالہ کیا، میں ابھی کے لیے ماننے کے لیے تیار ہو جاؤں گا کہ مولا علی رضی اللہ عنہ نے خوارج کے جنازے پڑھائے ہیں، اور آپ کے پاس حوالہ ہے، ہماری نظروں سے نہیں گزرا بھائی، آپ دے دیں۔ وہ ان کی تنبی شلوار گیلی ہوئی ہے، بعد میں وہی کچھ ہونا تھا، مجھے نیچے اتار دیا، وہ حوالہ نہیں ان کو ملا۔ 15 منٹ ان کو کافی وہ ذلیل کیا۔ پھر میں نے پوچھا تھا بھائی صحابی آپ کون سے ہیں؟ اب جب کہ میں کہہ رہا ہوں کہ آپ عشرہ مبشرہ میں سے ہیں جن کو جنت کی بشارت دی، اب اس کو نہیں پتا چل رہا کہ یہ شریعت کے عین خلاف ہے یہ بات۔ وہ آگے سے کہہ رہا ہے کہ نہیں، وہ جو صحابی بڑھتے جا رہے ہیں نا، اس کے میں ان صحابہ میں سے ہوں۔ عین شریعت کے خلاف خود بات کر کے کہہ رہا ہے کہ ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ بات شریعت کے خلاف ہے۔ یہ ان کی ایک وہ کہہ لیں سیاست ہے، ان رافضی ملحدین کی ایک چال ہے کہ آپ کو وہ کہیں گے کہ ہم اس کی جو شریعت کے خلاف بات ہے نا وہ نہیں لیں گے، بلکہ شریعت کے خلاف وہ کیا، یہ شریعت ہوتی کیا ہے وہ ہی نہیں معلوم ان کو۔ عثمان بھائی پتہ ہے کیا ہے، میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، جو ان سے لوگ ہیں نا 30+، وہ اس کو سمجھ گئے ہیں کہ یہ ہمیشہ ہی جھوٹ بولتا ہے، حدیثوں میں قرآن پاک کی صورتوں میں اوپر نیچے کرتا ہے۔ جو ان سے ہیں نا 25 سے نیچے 20 سے نیچے، وہ والے بچے ایسے بھونڈے ہیں نا، وہ ایک بات سن کے آتے ہیں، جمپ لگائی روڈ پہ آئے، ان کو ہم بتا رہے ہیں کہ بھائی اس طرح اس طرح ہے، آگے سے پتہ کیا سوال کرتے ہیں، اچھا پھر وہ چشتی رسول اللہ کیوں پروایا تھا آپ کے بابو؟ لے لکھ لانت یار تے جمن تے۔ جو ان سے تھوڑے سے سمجھدار ہیں نا، انہوں نے تھوڑی تحقیق بھی کی ہے کہ یار یہ ہم لوگ کیا کر رہے ہیں، ہم لوگ غلط تو نہیں کر رہے؟ نہیں چاہ پی لو، چاہ بنی پئی، چاہ بھی پئی چلا دے یار، پی لو نا پھر بعد چ پی لو، پھر ٹائم لینا، تنوں پتہ نا میں پجاما تے چل جا یار، او ہو میں جا کے بے تھلے گنڈیاں ہوندی، تاہ رمین سایا ہوے نو آکھو کوئی ماڑی جی ہمت مار دے اوتے آ۔ ہاں جی تو رمین سو آیو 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 جناب آیو اوتے، کوئی چاہ پی لو بندا نہیں۔ طاہر وینس جو ہے نا وہ بڑا علمی بندہ ہے، وہ اس کا کہنا ہے کہ میں گالی نہیں دیتا۔ اچھا یہ تو پھر اپنے مرزے کی سنت کے خلاف گیا نا، تو یہ تو اس کا یعنی منکر ہو گیا، یہ تو غلط بات ہے۔ اس کا دعویٰ ہے کہ نہ کہ مرزا قادیانی نے گالی دی ہے، نہ کہتا ہے کہ میں دیتا ہوں۔ تو یہ ہے کہ اگر اس کے نزدیک مرزا قادیانی کی گالیاں نہیں ہیں، ہاں تو اس طرح یہ گفتگو کرتا ہوگا، وہ یہ میں نے کئی بار سنی ہے، لیکن چل دعویٰ ہے اس کا، آ جائے گفتگو کر لیں، آ کے ہمیں بتا دیں۔ آج صبح صبح ایک یہ میں نے ایک مرزائی ملنگ تھا، وہ کیسی پونڈی انہیں گل کیتی ہے، ادھر شعیب راجا بیٹھا ہوا تھا، کہتا ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے، جو بندہ جھوٹ بولے گا وہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا۔ تو اب آج آپ دیکھنا عثمان بھائی، آج پھر ایک اور سسٹم چل رہا ہے، اب لوگوں ادھر وہ شعیب راجا نے پکڑ لیا کہ بھائی سانو ایسا تو حوالہ دے، بس اتوں گل ٹوڑی ہے۔ سمان بھائی ایک آئی ڈی ہے منافق،
देखी है वो? नहीं यार। यार मुनाफक जरा ही ना, वो ऐसा को गंदी नस्ल का बंदा ही ना भैन समान। मैं तेनू की दसा, उसने आके पहले रोला डाला है एक के कुरान से हवाला दो, और कुरान पाक से हवाला दो के काफर की मुर्तद की सजा मौत है। उन्हों आप कुरान पढ़ना ही नहीं आता यार, सामने कुरान पाक खोल के उसको कुरान पाक पढ़ना नहीं आ रहा कसम से। नहीं वो तो लीशिल से मौजूद है ना सामान भाई, उसको हवाला दे देते हैं, ले आए उसको। आसमान भाई हदीस शरीफ तो मौजूद है ना? क्या मौजूद है? मैं बोल रहा हूँ हदीस शरीफ मुस्लिम शरीफ की मौजूद है ना मेरे ख्याल में, इसके बारे में, ये जो मुर्तद होता है उसकी सजा के बारे में। हाँ नहीं वो कह रहा था मुझे कुरान पाक से हवाला दें, हदीस शरीफ से नहीं। नहीं नहीं कुरान से देंगे हवाला, कुरान से ही देंगे, उनको हर चीज कुरान से पेश करेंगे। और तो ऐसा किसे लंदी नसल दा सी कहना मैं काफर हाँ, मैं काफर हूँ, मुझे ये बस हवाला चे दे दें। ओए ओ फिर ओ ते नहीं किते समान भाई जेड़ा एक करी अपने ग्रुप च भी आया सी मिर्ज़ई, कहंदा ही मैं तो काफर हूँ जी, मैं तो कारी साहब काफर हूँ। ओ याद जे उसकी आईडी मुनाफिक के नाम से है, मुनाफिक के नाम से, और उसने डीपी लगाई है, बहुत सारे गंजे उसने अपनी डीपी पे लगाए हुए हैं। ओ ये मदसर होना, मदसर चट जेड़ा है कादियानी रामी, ओ ही होना। यानी समान भाई आयत है कुरान में, अल्लाह ताला ने ये फरमाया कि वो जो थे ना लोग, वो हिजरत अल्लाह की राह में जो हिजरत नहीं करते थे, वो जंग के लिए बाहर नहीं निकलते थे। तो जब भी कोई जिहाद का मामला होता था, जंग का मामला होता था ना, ये पीछे रह जाते थे और फिर दूसरे लोगों को भी भड़काते थे, वरगलाते थे कि नहीं तुम भी रुक जाओ और जान का नुकसान है। तो उनको ये अपनी तरफ रागब करने की ना कोशिश करते थे। तो अल्लाह ने इनके बारे में ये फरमाया कि आयत में है कि ये तो चाहते हैं कि जैसे कि ये काफर हैं, और काश तुम भी वैसे ही काफर हो जाओ और फिर तुम सब एक जैसे हो जाओ। तो